नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर निशांत शर्मा है। आज हम बात करेंगे ऐसी एक आयुर्वेदिक हर्ब के बारे में, इसको अजवाइन बोलते हैं। अजवाइन को लोग ज़्यादातर खाने के बाद में लेते हैं। ज़रा और इसमें ये भी है, हम इसको खाने के बाद में लें या नहीं लें। अगर सही हैं, सही बात है करें तो इसको आप खाने के बाद में ले सकते हैं। ये जो अजवाइन है कई तरह के रोगों में, पेट की समस्याओं में आपको फ़ायदा करती है। जैसे आपको कब्ज़ का कोई प्रॉब्लम है, अपच होता है, गैस होता है, एसिडिटी होता है, तो ये अजवाइन जो है आपको उस उसको आप खाने के बाद में ले सकते हैं। ये आपके पेट के रोगों में बहुत काम करती है। आज हम जानेंगे कुछ इस अजवाइन के हेल्थ बेनिफिट के बारे में। पहला बेनिफिट इसका ये है कि आपको सर्दी, ज़ुकाम, खांसी में बहुत अच्छे से काम करती है। ये अजवाइन जो है, इसमें आपको कई तरह के फाइबर, एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल, पोटाशियम, प्रोटीन, विटामिन सी, आयरन, इस तरीके के आपको पोषक तत्व, मिनरल्स मिलते हैं जो आपकी हेल्थ को बहुत फ़ायदा करते हैं। इसमें गुड फाइबर भी होता है जो आपके खाने को पचाने का काम करता है। अगर आपको पेट में भारीपन लगता है, दर्द होता है, उल्टी होता है, एसिडिटी होता है, तो उस कंडीशन में आप अजवाइन को काला नमक के साथ में, काला नमक, अजवाइन और जीरा को साथ में लेकर आप इसको खाने के बाद में ले सकते हैं। अगर आपको वेट का प्रॉब्लम है, वेट चर्बी ज़्यादा है, तो उस कंडीशन में आप अजवाइन का पानी पी सकते हैं। इसमें अजवाइन में फाइबर होने की वजह से ये खाने को जल्दी से पचाता है और आपकी चर्बी को घुलाने का काम करता है। सर्दी, ज़ुकाम, खांसी में आप इसको गर्म पानी में बॉईल करके थोड़ा इसको हल्का उसका आँच, उसको एक गिलास पानी में या एक कटोरा पानी में उसको 1 चम्मच, 1.5 चम्मच रख के उसको पानी को अच्छे से बॉईल करके, जब पानी 1/4 पार्ट रह जाता है तो उसको आप पी सकते हैं थोड़ा सा हनी डालकर। इस तरीके से आप इसका अगर आपको गम से रिलेटेड टूथ में, दांतों में स्वेलिंग होता है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप अजवाइन का पाउडर बनाकर उसको अपने दांतों पे लगा सकते हैं। तो इस तरीके से आज हमने रिव्यू किया अजवाइन के बारे में। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है, आप मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस तरीके की और भी वीडियो पाने के लिए हम आपको आगे और भी वीडियो देते रहेंगे। ओके, नमस्कार।